Hi, this is Julian Mascalinas, Chief Sound Engineer at NG Studios. I hope you are learning and practicing. I often get questions regarding vocal harmonies and how to balance your vocal and vocal harmonies. So I am going to show you how to do that processing. Stay tuned. Five tips to make your vocal harmonies sound great. First point is always balance your main vocal melody. That is what is more important. Second point is align your vocal harmonies with your main vocals manually. Or you have a plugin called Vocaline, which you can align it with your main melody. If your alignment is not proper, then your vocal harmonies is not going to sound clean and crisp. So make sure to align it properly. Third point, process your vocal harmonies with the track and with the main vocal. Fourth point, balance your vocal harmonies and pan it according to your taste. Fifth point, you have to make sure if your main vocals are bright, your vocal harmonies shouldn't be bright as your main vocals. And it depends upon your processing. If suppose your main vocal is towards the mellow frequency, for example, a middle frequency, then your vocal harmonies should be brighter than that. Here are some examples which I can tell you for your ear training about a processing of vocal and vocal harmonies. One song is Batamizdi, composed by Pritham, and another song is a Tamil song called Katru Velayadai, composed by A.R. Rahman. And the third song I can say is an English song. Name of the song is More Than Words by Extreme. So listen to these songs for vocal processing and it will surely help you. Harmony should be clear for the main vocals. As I said, make sure it's properly cleaned up with the main vocals. It has to sound clean with the main vocals. I hope some of this tip will surely help you in your skills for processing harmony. I want you to comment your favorite popular vocal harmony track. I will analyze it and will revert in the coming up video. Here I'm going to show you some basic processing of vocal harmonies. So guys, the best way to do your vocal harmonies is with your main vocal. पहला आपको ये चेक करना है कि आपका मेन वोकल के साथ आपका हार्मनी सिंक में है या नहीं, और कुछ भी अगर आपको ट्यून करना हो तो आप ऑडियो शूट में जाके इसको पिच शिफ्ट कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल मैं अभी प्ले कर रहा हूँ कि मेन वोकल विदाउट द हार्मनीज. तन्हा ना कर देना. सो हम एक एक करके हार्मनीज खोलेंगे. फर्स्ट ये तन्हा ना कर देना. So, इसको लेट्स चेक विद द वोकलाइन प्लगइन. सो वोकलाइन क्या करता है, जो आपका मेन मेलेडी, ये प्लगइन बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लगइन है. मेन मेलेडी को आप यहां पे आप देखेंगे, यहां पे दो हाईलाइट है, एक गाइड है, एक डब है. तो जो मेन आपका मेन मेलेडी वोकल है वो आपका गाइड में जाएगा और आप गाइड में जाके कैप्चर कर लीजिए. तो ये आपका मेन वोकल ट्रैक है और इसको हार्मनीज फॉलो करेंगे इसका जो स्टार्ट एंड एंड को. सो आफ्टर डूइंग दिस आप जो हार्मनी ट्रैक सेलेक्ट किया उसको सेलेक्ट कर दीजिए और उस यहाँ पर डब में चले जाइए और उसको कैप्चर कीजिए और स्पॉट कीजिए. स्पॉट करने से वो क्या होगा कि आपका मेन मेलेडी का ग्राफ के हिसाब से वो स्ट्रेच हो जाएगा. सो कैप्चर एंड स्पॉट. सो नाउ जस्ट चेक. तन्हा ना कर देना है ना, मैजिक. अभी लेट्स डू द सेकेंड हार्मनी लाइक दिस. हम इसको कैप्चर करेंगे और स्पॉट करेंगे. इसको करेंगे कैप्चर, इसको करेंगे स्पॉट, इसको करेंगे कैप्चर, इसको करेंगे स्पॉट. लेट्स हियर दिस हार्मनी. तन्हा ना कर देना. बैंग ऑन सिंग. नाउ नेक्स्ट हार्मनी हम चेक करते हैं.
तन्हा ना कर देना। तन्हा ना, वो तो सिंक में था। फिर एनीवेज हम इसको भी वोकल लाइन में चेक कर लेते, जस्ट कैप्चर एंड स्पॉट। ना कर देना। नाइस, कैप्चर एंड स्पॉट। अभी जो हार्मनी से सबको खोल देता हूं मैं, एंड जस्ट लिसन टू द अलाइनमेंट्स नाउ। तन्हा ना कर देना। लिसन टू द लास्ट हार्मनिस्ट। तन्हा ना कर देना। तो कर देना, ओके। लेट्स ये लास्ट को लेट्स कैप्चर इट। ये वाला आउट सिंग है तो आई थिंक सभी को कैप्चर एंड स्पॉट। कैप्चर एंड स्पॉट, जस्ट चेक। तन्हा ना कर देना। तन्हा ना कर देना। तन्हा ना कर देना। सो एटलीस्ट योर वोकल हार्मनीज आर अलाइन नाउ एंड इन प्रॉपर सिंक। आफ्टर दैट यू कैन ऑलवेज प्रोसेस योर वोकल ट्रैक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। सो यू कैन पुट एन ऑटो ट्यूनर, और अब मैंने कंप्रेसर लगा दिया है। तन्हा ना कर देना। एंड एक मल्टी बैंड कंप्रेशन डाला हुआ है जहाँ पे लोस कट किया हुआ है मैंने, और एक ईक्यू बैंड किया हुआ है वहाँ जहाँ पे एक पर्टिकुलर बैंड कट किया हुआ है, और यहाँ पे थोड़ा हाई फ्रीक्वेंसी रेस किया हुआ हूँ मैं। ये एक टेस्ट के लिए मैंने दिया हुआ है, जब ये वोकल्स में देते नहीं, बट देन एक टेस्ट के लिए, एक थोड़ा बॉडी के लिए एडजस्ट दिया हुआ हूँ मैं। फिर एक डायनामिक ईक्यू, बिकॉज तन्हा ना कर देना। एंड देन ए डीएसआर, एंड देन यू कैन से ए फ्रीक्वेंसी स्प्रेडर जहाँ पे आप हाई फ्रीक्वेंसी को स्प्रेड कर सकते हो। तन्हा ना कर देना। अब मैं मेन वोकल म्यूट करता हूँ सिर्फ हार्मोनी सुनते। तन्हा ना कर देना। अब सपोज ये प्लगइन्स में म्यूट करता हूँ, लेट्स हियर द ओरिजिनल। तन्हा ना कर देना। ऑटो ट्यून, तन्हा ना कर देना। तन्हा ना कर देना। ना कर देना। तन्हा ना कर देना। आओ कि मुझे कभी तन्हा ना कर देना। निराहों पे मुझे कभी तन्हा ना कर देना। तो वोकल हार्मोनीज का प्रोसेसिंग लिए मैंने आपने देखा होगा कि मैं काफ़ी प्लगइन्स डाला हूँ। ये मैं अपना टेस्ट के हिसाब से डाला हूँ कि उसको कैसा ट्वीक करे। तो ये आप आपके हिसाब से आप ट्वीक कर सकते हो, और मेक श्योर आप ध्यान दिए होगे कि मेन जो वोकल है वो थोड़ा वार्म है और हार्मोनीज थोड़ा ब्राइट है। दैट इज व्हाट इज मोर इम्पोर्टेंट। कि मुझे कभी तन्हा ना कर देना। आओ कि मुझे कभी तन्हा ना कर देना। आई होप आप इससे काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिला। तो फर्स्ट पॉइंट इज अलाइनमेंट, एंड देन अलाइनमेंट के बाद अगर कुछ पिच इशू हो तो उसको करेक्ट कीजिए, और उसके बाद आप इक्वलाइजेशन कीजिए अकॉर्डिंग टू योर मेन वोकल। आई होप दिस विल रियली हेल्प यू इम्प्रूव योर स्किल्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। इफ यू लाइक द कंटेंट डू चेक आउट द वीडियो ऑन द स्क्रीन फॉर मोर टेक्निक्स।
Don't forget to hit the bell icon, do like, comment and subscribe.